अगर आपको हिचकी बहुत ज्यादा आती है या फिर आपको भूख नहीं लगती या फिर सोते समय खर्राटे बहुत ज्यादा मारते हो, इन समस्याओं को दूर करने के लिए कुछ घरेलू इलाज हैं। जरा ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला, अगर आपको हिचकी बहुत ज्यादा आती है तो आप पुदीने के पत्तियों को चबाइए या फिर नींबू को काट कर उस पर सीधा नमक लगाकर नींबू को जीभ पे लगाइए, आपको आराम जरूर मिलेगा। दूसरा, अगर आपको भूख नहीं लगती तो आप गर्म पानी में काला नमक और नींबू मिलाकर पी लीजिए, आपको भूख लगना शुरू हो जाएगी। और तीसरा, अगर आप सोते टाइम खर्राटे बहुत ज्यादा मार जिससे आप भी परेशान हैं और आपके आसपास वाले, इन दैट केस इलायची को आप गर्म पानी के साथ लीजिए, जिससे आपको खर्राटे मारने की समस्या दूर हो जाएगी और आपको गहरी नींद भी आएगी। ये घरेलू नुस्खे कैसे लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगले वीडियो में।